अरे पुजारी ये ले टोकरी, टोकरी मैं लूँगा। अरे पुजारी ये ले फूल, फूल मैं लूँगा। अरे ये ले 500 का नोट और 500 के नोट से ऐश करूँगा। अरे ये ले थाली, ये भी मैं ले जाऊँगा। अरे ये ले मटका और मैं भी ले जाऊँगा। ये केला, अरे मैं केला ले जाऊँगा। माता रानी देखो ना, ये लोग कुछ न कुछ देकर मुझे चिढ़ा रहे हैं और एक नीचे से आकर उसको चुरा कर ले जाता है। माता रानी आप मेरी हेल्प करें। इन लोगों से बोल दो कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय माता दी लिख दे। मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में लिखो जय माता रानी। जल्दी से लिख दो मेरे प्यारे दोस्त। तो पुजारी अब मैं तुम्हें एक वरदान दूंगी जिससे तुम कभी गरीब नहीं रहोगे। जय हो माता।